साइकल हो गया जी अपना रेडी। ये मैं थोड़ा जा चेंज करे, अपग्रेड करे बाइक नाल, अपा भी हो गया रेडी साइकल दे फॉर अ लोंग राइड। अज वेख दे किस तक जा जांदा, मिलदे अगे रावा दे विच। सत श्री अकाल भाई जी सारिआं नूं। ऑलमोस्ट एक घंटा हो चलिया मैनूं चलने नूं, 45 मिनट हो गए आ। तो आप चलने अज मेलबर्न तो जलोंग, जिहड़े जगह तो मैं चलिया उतों जलोंग हैगा कोई 100 किलोमीटर। मेलबर्न तो वैसे 100 तो नहीं पैंदा, बट नॉर्थ ईस्टर्न सबर्ब्स तो आपां नूं 100 किलोमीटर पूरा जिहड़ा अपना बाइकिंग ट्रायल बनी हुई है। तो हुण आपां जा रहे हैं जी पार्कविल एरिया, तो इधर सज्जे हाथ हैगा मेलबर्न जू, तो इत्थे इंटरनेशनल हॉकी ग्राउंड भी हैगा इत्थे नेड़े, उहदे नेड़े ही जा। रस्ते दे विच जी आपां नूं पैंदा जी फ्लेमिंगटन रेस कोर्स। इत्थे घोड़िया दीआं रेसां हुंदीआं हुंदीआं ने, स्प्रिंग कार्निवल हुंदा, गोरे लोग आउंदे ने जी इत्थे, फैशन शो हुंदे ने इत्थे, एन कोट पैंट ना ड्रेसिंग कोड हुंदा, वधिया जच के आए हुंदे सारे जच। आ राह है जी फैडरेशन ट्रेल कहिंदे इहनूं, इस स्पैशल साइकल वालिआं दे लई बणिआ होइआ। ਇਹ ਮੈਲਬਨ ਦਾ ਬੈਸਟ ਏਰੀਆ, ਇੱਥੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ, ਸਾਰੀਆਂ ਟਰੱਕ ਟਰੁੱਕ ਖੜ੍ਹੇ ਆ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ। ਆਹ ਟੈਂਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਕੰਟੇਨਰ ਕਿੰਨੇ ਪਏ। ਬੰਦਾ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਲੰਘੇ ਤਾਂ ਵੇਖਿਆ, ਅਗਲਾ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿ ਵੀ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਡਿਵੈਲਪਡ ਕੰਟਰੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਬਟ ਜਿੱਥੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਐਕਸਪੈਕਟ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਟ੍ਰਾਇਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਅਲਟੋਨੇ ਤੋਂ ਚੱਲਦੀ ਆ ਅਤੇ ਵੈਰਬੀ ਤੱਕ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਹੋਪਸ ਕਰੋਸਿੰਗ ਤੱਕ 20 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਆ, ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਆਹ ਕਿੱਡੀ ਫੈਕਟਰੀ ਹੈ, ਇਹ ਕੋਈ ਰੀਸਾਈਕਲਿੰਗ ਪਲਾਂਟ ਆ ਲੱਗਦਾ, ਇਹ ਪੁਰਾਣੀ ਟ੍ਰੇਨ ਆ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਆਹ ਕਿੰਨਾ ਕੋਈ ਜੁਗਾੜ ਪਿਆ, ਸਰਕਾਰੀ ਕੰਟਰੈਕਟ ਵੀ ਹੋਣਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ। ਇਹ ਟ੍ਰੇਨ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਡੱਬੇ। ਆਹ ਟ੍ਰੈਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਐਵੇਂ ਦੇ ਕਈ ਬ੍ਰਿਜ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦੀ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰਦੇ ਆ, ਸਾਈਕਲਿਸਟ ਅਤੇ ਪੈਡੈਸਟ੍ਰੀਅਨ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਾਈਕਲ ਵਾਲਿਆਂ ਲਈ ਅਤੇ ਤੁਰਨ ਫਿਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਲਈ, ਸੈਰ ਸਪਾਟੇ ਵਾਲਿਆਂ ਲਈ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ 3-4 ਦਿਨ ਮੈਂ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਲਬਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਏਰੀਆ ਪੱਧਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਉੱਚਾ ਨਹੀਂ ਮਾਜਿਆ, ਬਟ ਜਿਹੜੇ ਵੈਸਟਰਨ ਸਬਰਬਸ ਨੇ ਇਹ ਪੱਧਰੇ ਨੇ, ਜੋਰ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰਿਜ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਦਾ ਚੜ੍ਹਦੇ। 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਲਿਆ, ਵੈਰਬੀ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਪੀਂਦੇ ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਚਾਹ ਕੌਫੀ ਆ 7-Eleven ਤੋਂ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਕੁਛ ਖਾਣ ਦੇ ਲਈ, ਅਤੇ ਕੋਈ 15-20 ਮਿੰਟ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੱਤਾਂ ਨੂੰ ਆਰਾਮ ਦੇ ਲਈਏ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਅੱਕਲ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਲਾ ਲਓ ਜੀ ਮੈਲਬਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹਾਂ, 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ। ਇਹ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਖੇਤ ਖੂਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਗੇ ਪਿੰਡ। ਆਹ ਸਮਾਨ ਲਿਆ ਖਾਣ ਨੂੰ, 5 ਮਿੰਟ ਬਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ। ਇੱਥੇ ਪਿੱਛੇ 7-Eleven 'ਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰ ਬੈਠਾ ਸੀਗਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਮੰਗੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ 7-Eleven ਵਾਲਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੋਰੀ ਚੋਰੀ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹ ਕੁਛ ਚੱਕਣ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਫੜ ਲਿਆ, ਕਿਤੋਂ ਅੰਦਰ ਨਾ ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਖਲਾਰ ਖਲੂਰ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ, ਕਾਫੀ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਗਿਆ। 2 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਅਤੇ ਭੱਜ ਗਿਆ, ਬੁੜਾ ਜਿਹਾ ਸੀ ਸਾਰਾ ਸੜਿਆ ਜਿਹਾ, ਉਹਨੇ ਬੇਚਾਰੇ ਨੇ ਲੋਕ ਲਾ ਰੱਖਿਆ, ਦੇਸੀ ਬੰਦਾ ਆਪਣਾ, ਉਹਦਾ ਬੰਦੇ ਦਾ ਅੰਦਰ ਤੋੜ ਭੰਨ ਕਰ ਗਿਆ ਕਾਫੀ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਜੀ, ਆਹ ਸਾਰਾ ਐਵੇਂ ਦਾ ਹੀ ਆ ਲਾ ਲਓ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਹਾਲੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਉੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਕੁਛ, ਆਪ ਕਣਕ ਵੱਢੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਣਕ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਹ, ਪਰ ਜੇ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਵੇਖੀਏ ਤਾਂ ਵੀ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਐਵੇਂ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੀਲਾ ਹੀ ਦਿਸੂਗਾ ਸਾਰਾ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਮੈਲਬਨ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ 200 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਚਲੇ ਜਾਈਏ। ਸਾਰਾ ਬੰਜਰ ਆ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਧੂੜਾਂ ਹੀ ਉੱਡਦੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਪਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਇਹਦਾ ਆਪਣੇ ਏਰੀਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ, ਕਿ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜੇ ਆਪਾਂ 300 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਰਾ ਹੀ ਹਰਿਆ ਭਰਿਆ, ਉੱਥੇ ਫਸਲ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਬੜੇ ਬਾਗਬਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਿ ਖੇਤੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਕੰਟਰੀ ਹੈ, ਕਣਕ ਬੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ, ਕਣਕ ਕਪਾਹ। ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਆ ਮੈਲਬਨ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ, ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹ, ਕਣਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਪਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੁਈਨਜ਼ਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੰਨਾ ਬੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਝੋਨਾ ਜੀਰੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ, ਅਤੇ ਕਿਹੜੀ ਫਸਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਇੱਥੇ।
एरिया फार्म ने जड़े कणक के 40-40 हज़ार किले के एवं फार्म ने इतने जे किसी का कोई 100-150 किले जगला कणक लाता तो भी वह कोई वड्डा फार्म नहीं वो सिर्फ अपने मझां गावां दे लई लाउंदा खाली सड़कां ने जी इत्थे सिर्फ जिहड़े मेन हाईवे ने उत्थे ट्रैफिक हुंदी है कोई थोड़ी मोटी जी हैगी है तां 2.5 करोड़ आबादी है इत्थों दी ते एरिया इंडिया दे नालों 2.5 गुणा दे नेड़े होना ते खाली ही खाली है जी खाली ही खाली आस्ट्रेलिया पर जिहड़े इहदे आले दुआले जिहड़े शहर हैन समुद्र दे कंढे वसे होए ने मेलबर्न ते मेलबर्न ते सिडनी वड्डे शहर ने दो बाकी पर्थ ब्रिस्बेन हो गया इह वी सारे कंढे ते वसे होए ने राह जाते हुए एक घर मिले आह बेआबाद पुराना घर आ कोई रहिंदा नहीं गा जो आप मेलबर्न तो अपना आस्ट्रेलिया के सेंटर वाले पॉइंट वाले जाइए या मेलबर्न शहर तो कह लिए बाहर नू जाइए पिंड वाले पासे तो अपन एवें दे कई घर मिलेंगे आखो जी ये जेड़ा कोई 100-150 साल पुराना होना है कोई रहिंदा नहीं गा हुण ये फार्मिंग कम्यूनिटी कोई फार्मिंग हुंदी होनी पहला किसी का जट का किसी का होना है तो हुण यह बेआबाद है जी आदा गेट आ लोग आ देखो अगर झाड़ियाँ चुड़ियाँ एवें तो बड़े ने इत्थे पुराने पिंडां दे विच यानी कि खेतों के जिवें दी हुंदे ने अपने लोग रह के राजी नहीं तो शहर वाल मूव हो रहे हैं आह गलबात है जी ये उस वेले का कोई चंगा घर होना जिवें दी आ इट्टां दा है पत्थर का कि ये हॉन्टड हाउस है यह वेख लो हॉन्टड हाउस देखिए कहीं कोई निकलना हो जाए जरा कोई लंघता ना छूकता ही जाता 100 की स्पीड है इतने आ गलबात है जी इतों की एवं सुक ही है सारा है आ तो मीह मूह पे वो करके थोड़ा मोटा हाले है नहीं तो आप जाइए तो कुछ नहीं है एवें तो लगे हुए साइन इतने 100 की स्पीड है जी इतने मैक्सीम इतने आस्ट्रेलिया भी 110 की स्पीड है तो गूगल भाई कच्चे राह ही आया यार बंदा बरिंदा नहीं गाँव फिर दी माउंटेन बाइक करके चली जाता इतने जो दूजा बाइक हूँ उसे चलना जोर भी ज्यादा लग रहा इतने जी लिटल रिवर स्टेशन ते आपां ते जड़ा पिछले कोई 7 किलोमीटर गूगल आपां नूं लै आया कच्चे पासे ते उन्हें बड़ा टाइम वेस्ट कराया ते बड़ी धूड़ सी ते नाले जोर बड़ा लग्या ते पक्के राह तों चलांगे हुण थोड़ा जिहा मैनूं सी कितें शॉर्टकट आ शॉर्टकट ते कोई नहीं सीगा पता नहीं कहते लिए इधर ले लाया बरिंदर लिटल रिवर स्टेशन तो बाद हैगा लारा तो आप जाना लारा तो बाद आप पहुँच जाएंगे जी जलोंग बस इतों अपना कोई 28-29 किलोमीटर रह गया धुप्प वधदी जा रही है गर्मियां सवेरे आ मैं पा के आया उदो ठंड सी पर हुण अपन उतारना पैना समान वो परले पास जिहड़ा हैगा आप जिते ट्रक कारां जा रही ने हैगा जी अपना फ्रीवे सीधा यह मेलबर्न ते जलोंग मिलाउंदा है पहुँच गया जी लारा ते लारा तो जलोंग हैगा अराउंड 20 किलोमीटर जिथे आप जाना यह हैगा लारा स्टेशन लारा तो अपना पानी की बोतल निबर मुक गई है तो इतने कोर्स है कोर्स तो पानी लेने छोटा जा टाउन है यह टाउन काफ़ी घट ही है कोई आबादी भी ज़्यादा नहीं हैगी पर यह है कि मैं कोर्स हैगा इतने पेट्रोल स्टेशन हैगा जी तो आ गलबात है लारे जी पहुँच गए जी आप जलोंग शहर के हूँ इतों आप जावे स्पिरिट ऑफ तस्मानिया जितों चलता है शिप है जो तस्मानिया जाता वह देखते अगे जाके गल कर ली जी आप हम थोड़ी जी जलोंग शहर बारे की है यह जलोंग शहर जलोंग हैगा जी मेलबर्न तो कोई 72-75 किलोमीटर हैगा मेलबर्न CBD तो आप जितों आए हैं उतों आपको 100 किलोमीटर पै जाता है ये शहर जी विक्टोरिया जड़ा सूबा आ स्टेट है जी आस्ट्रेलिया की मेलबर्न जी राजधानी है वो तो बाद
दूजा लार्जेस्ट सिटी है विक्टोरिया का जिहदी आबादी हैगी इहदी कोई पौने को 3 लाख आबादी हैगी है। तो यह विक्टोरिया का सैकेंड कहते कि जिहड़ा डिवेलप हो रहा एरिया मेलबर्न तो बाद जलोंग आ। जलोंग दे विच इत्थे एयरपोर्ट भी हैगा कोई 20 किलोमीटर एवलोन कहिंदे उहनू। तो यह एक गेटवे पैंदा कि जे इधर आप ग्रेट ओशन रोड पर जाना हो वर्नापुल हो गया एरिया ग्रेट ओशन रोड है बड़ा सोहना एरिया कई फिल्मा भी बनिया उधर तो वो समुद्र के नाल नाल जांदा उस ग्रेट पोजल से आ। तो जिहड़े बीच टाउन ने इधर बड़े मशहूर हैगे आ तो वह इत्थों होके जाते हैं। तो इत्थों जी एक स्पिरिट ऑफ तस्मानिया चलता जिहदी आप गल कर रहे थे वो टर्मीनल अपने पिछले पासे मैं दिखाउणा तुझे आ हैगा जी टर्मीनल स्पिरिट ऑफ तस्मानिया का। स्पिरिट ऑफ तस्मानिया की है येगा जी एक शिप चलता इतों जिहड़ा कि तस्मानिया जाता है। तस्मानिया मेलबर्न इतों का आस्ट्रेलिया का ही एक हिस्सा आ टापू है। पहला यह चलता हुंदा सीगा मेलबर्न तो पहला जिहड़ा शिप है चलता हुंदा सी मेलबर्न तो पर इन्होंने बंद करता है तो इतों जलोंग तो शुरू करता है। जलोंग नूं डिवेलप बहुत ज़्यादा कर रहे हैं बहुत कुछ बन रहा है इतने हॉस्पिटल आ इत जलोंग की एक टीम आ जलोंग फूडी फुटबॉल क्लब वो बड़ी मशहूर टीम है उन्होंने भी हैडक्वाटर इतने है। तो आ है जी समुंदर जितों की यह बे है ये बे तो फिर सीधा यह समुद्र के एंटर हो जाता बड़िया छोटे छोटिया जी किश्तियाँ जी खरीदियाँ इतने। हुण आपां चलदे हां जी सिटी सेंटर वाले पासे उत्थे देखदे हां जलोंग दे नज़ारे उत्थों वेखदे हां जलोंग थोड़ा जिहा किवें दिखाउंदे आ तुहानूं। आ जिहड़ा आपां नूं सामने दिस रहा है हैगा जलोंग दा रेलवे स्टेशन ते आ बड़ियां सोहणियां बिल्डिंग्स ने इत्थे काफ़ी ये कोई अपना कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूशन लगता है सिटी कैंपस इधरले पासे आ बड़ी सोहनी बिल्डिंग है इन्हों का कोई लाइब्रेरी एंड हैरीटेज सेंटर है कुछ बनाया हुआ इन्होंने। तो यह पार्क है इन्हों का इतने जलोंग का सिटी सेंटर है यह पार्क ये सामने बिल्कुल स्टेशन है। तो आ बड़ी सोहनी बिल्डिंग है इनू आप परले पास देखते हैं ये मैजिस्ट्रेट का ऑफिस मैजिस्ट्रेट कोर्ट ये सारी नेड़े नेड़े है आर्ट गैलरी एंड लाइब्रेरी सिटी सेंटर जलोंग आर्ट सेंटर। आ इतों की एक और स्ट्रीट है जिथे अपने शॉप्स ने इतने क्लब क्लुब भी है रेस्टोरेंट वगैरह है शॉपिंग प्रीसेंट लगा आ है आर्ट सेंटर वादिया बिल्डिंग बनाई हुई है जलोंग आर्ट्स सेंटर। यह है जी जलोंग की गलबात यह पुराना शहर है जलोंग हूँ तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया बाहर बहुत ज़्यादा बन गया। जलोंग का भलवानी गेड़ा ला लिया आप वेख लिया शहर शनिवार होने करके मार्केट भी बंद है काफ़ी अच्छ सैटरडे नहीं आया ही जी अपनी पिछे बिल्डिंग आए तो लिखा है जी टेलीफोन एक्सचेंज आ जी फस्ट आटोमैटिक टैलीफोन एक्सचेंज जी आस्ट्रेलिया के हुई है वह इतने से आसचेंज से सारे पेल्ला 1912 के 6 जुलाई 1912 के सिडनी वगैरह होर कित नहीं हुई बनी इतने बनी। तो हाँ गलबात है जलोंग की तो वीडियो आप करते हैं इतने खत्म जो कोई वीर भरा कोई होर दस सकता हो आप कि आप कितने कितने जा सकते हैं कि कुछ एक्सप्लोर कर सकते हैं मेलबर्न के अराउंड तो जरूर दस्यो जी कमेंट करो कमेंटा के दस्यो तो चंकी लगेगा जी लाइक शेयर सबसक्राइब कर लो मिलते हैं जी सारे सत श्री अकाल।